हेलो फ्रेंड्स, बिना ओवन के पैन में आप कैसे बहुत ही टेस्टी ग्रिल चिकन बना सकते हैं उसी का रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये ग्रिल चिकन बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज के प्याज, 6 लहसुन की कलियाँ, 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 2 हरी मिर्च को मिक्सी में अच्छे से पीस लिया है। अब मैं इसमें अच्छे से फेंट कर रखा हुआ 2 टेबलस्पून दही ऐड कर रही हूँ। साथ में 1/4 टीस्पून से भी थोड़ा कम हल्दी पाउडर, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 1 टेबलस्पून जीरा पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, 2 टीस्पून कोई भी कबाब या फिर चिकन मसाला पाउडर, 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, 1/4 टीस्पून नींबू का रस और 1 टेबलस्पून टोमेटो केचप डालकर इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लूंगी। मैं ये सारे इंग्रेडिएंट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, आप वहां से इसे कॉपी कर सकते हैं। तो ग्रिल चिकन का मैरिनेट तैयार हो चुका है। आज मैंने इस रेसिपी के लिए 2 चिकन लेग क्वार्टर्स लिया है, जिस पर अब मैं छोटे छोटे स्लिट्स बना लूंगी, जिससे इस मैरिनेट का मसाला चिकन के अंदर तक जाए। आप इस रेसिपी को चिकन ड्रमस्टिक्स यानी कि चिकन लेग्स या फिर बोनलेस चिकन के साथ भी अच्छे से बना सकती हैं। ग्रिल चिकन में रेस्टोरेंट जैसा लाल कलर लाने के लिए इसमें आप रेड फूड कलर भी यूज कर सकती हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर फूड कलर के जगह पर काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यूज किया है। तो मैंने इस मसाले को चिकन के ऊपर अच्छे से कोट कर दिया है। अब मैं इसे ओवरनाइट के लिए मैरिनेट करूंगी। अगर आपके पास समय कम है तो आप इसे कम से कम 4 घंटे के लिए जरूर मैरिनेट करें। तो मैंने चिकन को ओवरनाइट के लिए फ्रिज में मैरिनेट कर लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा जगह बना लूंगी। इस ग्रिल चिकन को एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाने के लिए इसमें अभी स्मोक देने की ज़रूरत है, जिसके लिए अभी मैं इसके बीच में एक कटोरी रखूंगी और फिर एक कोयले को गैस पर अच्छे से गर्म करके इस कटोरी में डालकर उसके ऊपर थोड़ा सा तेल या फिर घी डालकर इसे 1 मिनट के लिए ढककर रख दूंगी। अगर आपको कोयले के धुआं का फ्लेवर उतना ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप इसे सिर्फ आधे मिनट के लिए ही रखें। तो ग्रिल चिकन बनाने के लिए मैंने इस नॉनस्टिक पैन में 1 से 1.5 टेबलस्पून नॉर्मल कुकिंग ऑयल को गरम कर लिया है। अब मैं इसमें आधा टीस्पून चीनी ऐड कर रही हूँ। इससे चिकन के ऊपर एक अच्छा कैरमलाइज्ड कलर और फ्लेवर आएगा, और उसका कलर और बेहतर करने के लिए मैंने यहाँ पर आधा टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को भी ऐड कर दिया है। अब मैं इसे तेल में अच्छे से मिक्स करके एक एक करके दोनों लेग क्वार्टर्स को तेल में डाल दूंगी। अभी मैं सिर्फ लेग क्वार्टर्स ही ऐड करूंगी, इसमें बाकी जो मैरिनेट का मसाला है वो नहीं डालूंगी। अभी आपको गैस के फ्लेम को मीडियम हाई पर रखना है और बिना ढके चिकन को दोनों साइड से अच्छे से ग्रिल कर लेना है। तेज आंच पर चिकन को फ्राई करने से चिकन अपना मॉइस्चर नहीं छोड़ेगा, जिससे वो सॉफ्ट और जूसी बनेगा। तो आप देख ही रहे हैं इसमें कितना अच्छा कलर आया है। तो इसी तरह मैं और 1-2 मिनट करके इसे दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लूंगी। चिकन में मॉइस्चर अच्छे से सील हो गया है, तो अब मैं इसे कवर करके 2 मिनट के लिए कुक करूंगी। इस वक्त आपको चिकन को थोड़ा ध्यान से पकाना होगा ताकि वो ज़रूरत से ज़्यादा जल ना जाए। तो एक साइड से जब ये फ्राई हो गया है, मैं अभी चिकन को दूसरी तरफ पलट दूंगी। ये देखें चिकन में कितना अच्छा कैरमलाइज्ड कलर आया है। तो अब मैं फिर से पैन को कवर करके 5 मिनट के लिए इसे कुक करूंगी। मैंने क्योंकि चिकन को ओवरनाइट के लिए मैरिनेट किया है, इसलिए चिकन को पकने में बहुत ही कम समय लगा है। तो जैसे कि मुझे ये 5 से 7 मिनट लगा है,
आपको इससे थोड़ा ज़्यादा वक्त भी लग सकता है। तो ये देखें, ये चिकन दोनों तरफ से कितना अच्छा दिख रहा है और ये अच्छे से पक भी गया है। तो अब मैं एक ऑयल ब्रश से इसके साइड में जो चिकन के जूसेस निकले हैं वो इसके ऊपर स्प्रेड कर दूंगी, जिससे चिकन दिखने में भी ग्लॉसी लगेगा और भी ज़्यादा टेस्टी होगा। लास्ट में चिकन के फ्लेवर को एनहांस करने के लिए मैं इसमें 1 टेबलस्पून बटर ऐड कर रही हूँ। बटर को एकदम लास्ट में ही ऐड करें, वरना बटर जलने से इसका टेस्ट बिगड़ सकता है। तो चिकन के पीसेस को इस बटर में अच्छे से कोट कर दें और फिर इसे 1 मिनट के लिए फ्राई होने दें। तो ये चिकन एकदम कुक हो चुका है, तो अब मैं इसे पैन से निकाल लूंगी। अगर आप इस चिकन को ग्रिल पैन पर फ्राई करेंगे तो ग्रिल मार्क्स की वजह से ये चिकन और भी ज़्यादा बेहतर दिखेगा। अब मैं उसी पैन में चिकन के मैरिनेट का मसाला ऐड कर दूंगी। पैन में मौजूद बटर, तेल और चिकन के फ्लेवर्स के साथ जब ये मसाला कुक होगा तब इसका टेस्ट और ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। सिर्फ 2 ही मिनट फ्राई करने से इस सॉस में कितना अच्छा कलर आ गया है। तो अब इसमें प्याज और बाकी अदरक लहसुन को अच्छे से पकाने के लिए मैं अभी इसे ढककर लो फ्लेम पर थोड़ी देर के लिए कुक कर लूंगी। मैंने इस मिक्सचर को टोटल 10 मिनट के लिए ही पकाया है। क्योंकि मैंने इसमें अलग से तेल और बटर ऐड नहीं किया है, इसलिए आपको इसमें ज़्यादा तेल नहीं दिख रहा है, पर अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा बटर ऐड कर सकती हैं। तो ये आपका बहुत ही टेस्टी होममेड सॉस तैयार हो चुका है। अब मैं गैस को बंद करके इसे पूरा ठंडा कर लूंगी। बहुत बहुत टेस्टी ग्रिल चिकन विद होममेड सॉस तैयार है। चिकन को सिर्फ मैरिनेट करना पड़ता है और फिर इसे झटपट आप बना सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।